So 2020 has been a very tough year for all of us. But again, 2021, we have this second wave. And whole, the country is under the grip of this second wave. And in all the metropolis, all the hospitals are compromised. There are no beds. There is shortage of oxygen. And crematoriums are full. So the situation is very, very grim. So as of now, we have around 1.66 crores of cases, and with 189,544 deaths till now in India. And last day, we had seen a surge of 3.45 lakh cases, fresh cases. And this was the largest spike all over the world. And we had 2,624 deaths in a single day yesterday. So the situation is very, very grim. And we have talked with our friends in Delhi, Mumbai, and they tell a very, very gloomy and sorrow state. Actually, the doctors are all in despair. Whole healthcare system has been collapsed. So we have come here to just give a general view of this second wave to our people of Arunachal Pradesh. So if you see the Indian, our Arunachal scenario, till now we have, 1700 plus cases, and till yesterday we had 435 cases with 134 cases yesterday. So though we were having a zero status for a couple of weeks, but then in the recent few days we have seen a sharp spike of cases. But then our state government is well prepared, and it has been very, very proactive. So we have our CM, Honorable CM, yesterday having a cabinet meeting wherein he has announced free vaccination for 18 plus population also. And he has earmarked 65 crores for 4 lakh doses of vaccines. So in the last year, in this whole COVID period, though we didn't have ICUs in the whole state, but now we have 120 beds of ICUs, 60 ventilators, and oxygen plants in five districts. It has been complete, and another 18 are on the verge of completion. So, but then we can't be complacent, because here also cases are on rise. So we, IMA, would like to request each and everyone to follow COVID appropriate behavior, and also to come forward for vaccination. Because vaccination will only save you from this COVID infection. And also, if you follow COVID appropriate behavior, wearing masks, social distancing, hand hygiene, so that would protect you from COVID infection. So we request each and everyone that be careful and avoid travels, avoid crowded places, follow COVID appropriate behavior, and please, please, please come forward for vaccination. Myself, Dr. Jago Ori, Honorary Secretary of Indian Medical Association, Arunachal State Branch. आज हम यहाँ आए हैं अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए. लोग अवेयर नहीं हैं. सेकेंड वेव आ चुका है और लोगों को अवेयर नहीं है. तो इसलिए आज हम ये अवेयरनेस देना चाहते हैं कि सेकेंड वेव जो है फर्स्ट वेव का जैसे ही है. तो फर्स्ट वेव का जैसे हम इनको सीरियसली लेना चाहिए. और लोगों को ये जो कोविड फैटिक हो चुका है, कोविड फैटिक मीन्स कि लोग कोविड के बारे में सुनने के लिए तैयार नहीं हैं. लोग मजाक उड़ा लेते हैं, लेकिन जान तो जा रहे हैं ना. हम अपना जो है, हमारा हेल्थ सिस्टम कोलैप्स हो चुका है बाकी स्टेट में. तो इसलिए हम नहीं चाहता है कि लेट स्टेज में हम इंटरवेंशन करने की कोशिश करेंगे तो हम फेल हो जाएंगे. तो इसलिए अपना हेल्थ को नज़र रखते हुए, अपना फैमिली और अपना जो राज्य का जो अपना नेबर, ये जो हम जो है अपना हेल्थ के लिए ही कर रहे हैं. तो इसलिए अपना हेल्थ को ध्यान रखिए, अपना जो फैमिली मेम्बर्स को ध्यान रखिए, और अपना नेबर को ध्यान दीजिए, और जो हमारा स्टेट का जो पॉपुलेशन है उनको हम सब मिलके ये कोविड को फाइट करना है. और ये कोविड सेकेंड वेव का एक रैपिड राइज ये जो हो रही है, इसका जो अभी जैसे मैंने बोला इनअप्रोप्रिएट बिहेवियर, ये जो हम उसको फिर से अभी अपना जो पहले का जो बिहेवियर है उसमें लाना है. जैसे मास्क यूज़ करना है, या ज़रूरत नहीं होने से घर से बाहर नहीं जाना है. तो ये सब तो सभी को पता है, लेकिन हम नहीं कर रहे हैं. तो ये फिर से हम
वही लाइफ को वापस लाइएगा, ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, ये जो वायरस का एक फेज़ होता है, एटलीस्ट एक दो महीना हम लोग सहन करके अगर हम प्रोटेक्शन ले तो हमारा जो आगे आने वाले जो टाइम है वो अच्छा होगा। तो इसलिए हम IMA की तरफ से फिर से जितना भी हमारा जो पॉपुलेशन है, हमारा जो पब्लिक है, स्पेशली मैं NGOs जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन और क्लान बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन और ये स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन और मीडिया फ्रेटर्निटी, सभी को पहले का जैसा आगे आना है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। विदाउट कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इट इज़ गोइंग टू बी अ डिफ़िकल्ट टास्क फॉर द गवर्नमेंट। हम गवर्नमेंट को ब्लेम करते हैं, मेनी टाइम वी ब्लेम द गवर्नमेंट कि क्यों सेकेंड वेव आ गया, गवर्नमेंट ने ऐसे किया वैसे किया। नो, गवर्नमेंट को हम लोग कितना ब्लेम करता रहेगा, हम लोग खुद पार्टिसिपेट करना है, हम लोग सब प्रोएक्टिव होना है। पहले भी ऐसे ही था, जितना भी हमारा जो NGOs वगैरह है, जितना भी हमारा पब्लिक थे, वो बहुत प्रोएक्टिव हुआ है, जिसका कारण से हमने कोविड को जीता है फर्स्ट वेव को। तो सेकेंड वेव को भी हम चाहते हैं कि आप सब प्रोएक्टिव होकर आ जाइए, हम लोग सब मिलके ये सेकेंड वेव को भी बीट करेंगे, हमारा सरकार के साथ मिलके। कि अब तक जो 453 एक्टिव केसेस है, जो फिर ये जो सेकेंड वेव का अभी तक हमारा अरुणाचल पे, और जिस तरह से अभी एडमिशन्स हो रहे, जैसे कि अभी फिलहाल हमारा 10 तारीख को हमारा, स्पेशली मैं यहाँ DCS चिंपू के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, और DCS चिंपू में हमारा 10 तारीख को हमारा फर्स्ट एडमिशन हुआ था 10 अप्रैल को, और आज 24 अप्रैल, तो इसी बीच में इस दो हफ्ते में वी हैड 26 एडमिशंस, तो इसमें से कुछ डिस्चार्ज भी होके गए हैं। तो अभी एक्टिव जो वहाँ पे हमारा 19 पेशेंट्स है अभी, और फिलहाल में क्रिटिकल कोई ऐसा कोई नहीं है, जो कि वेंटिलेटर्स में ऐसा कोई नहीं है अभी फ़िलहाल में, लेकिन सीरियस पेशेंट्स भी है। तो और इस तरह से हमारा DCHC जो हमारा मितपू है, वहाँ भी दो पेशेंट्स हैं, और इस प्रकार से पासीघाट के जो DCH है पासीघाट, तो वहाँ भी एक पेशेंट है, और इस प्रकार से बाकी जो स्टेट के डिफरेंट जो DCHC से, वहाँ भी और चार जैसे पेशेंट हैं। अभी हर कोई देखा होगा कि सोशल मीडिया पे कि ऑक्सीजन क्राइसिस में कितना लोग ये हो रहा है, हर ऑफकोर्स ये हमारा ओवरऑल जो मेनलैंड इंडिया में काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन यहाँ का हमारा जो अरुणाचल का स्टेटस है, स्पेशली हम जो DCS चिंपू के बारे में बोलना चाहेंगे कि यहाँ पे मे बी यस, हम लोगों का जो पॉपुलेशन कम है, पेशेंट का इनपुट कम है, या उतना सीरियस वाले पेशेंट्स कम होंगे, मे बी फॉर दैट फैक्टर लाइक इन दैट सेंस ना, लेकिन हमारे पास में देखिए ये चार मोस बोलते हैं ना इसको, मेडिकल ऑक्सीजन सप्लाई सिस्टम जो मशीन होता है, इसमें से एक मोस मशीन से आप 45 लीटर्स पर मिनट का जो ऑक्सीजन जनरेट करते हैं, दिस आर ऑल ऑक्सीजन जनरेटर्स। तो इसमें है कि और वी हैव 4 देयर इंस्टॉल वहाँ पे हमारे DCS चिंपू में, तो जो कि 45 × 4 180 लीटर्स पर मिनट का वहाँ पर ऑक्सीजन जनरेशन होता है। और अभी का स्टेटस में इवन देखिए आप ये बता रहे हो कि लास्ट ईयर जब हमारा जो हाईएस्ट नंबर ऑफ एडमिशन जो था कि एक भी बेड खाली नहीं, 40 बेड्स ऑल वेयर वी हैव 40 बेड्स ऑफ या 10 हमारे ICU बेड्स हैं जिसमें वेंटिलेटर्स और सब कुछ है, और 30 बेड्स जो है मैंने लाइक जनरल है, लेकिन इसमें ऑल ऑक्सीजन कनेक्शन है, नॉट इवन वन सिंगल बेड इज देयर जिसमें कि मतलब आपको नहीं मिलेगा कि आपको ऑक्सीजन का जो कनेक्शन नहीं है, सब में है। हाँ, वेंटिलेटर्स जो है 10 हम लोग रेडी है। तो इस तरह से इसमें कि लास्ट ईयर भी हम लोगों को कमी नहीं महसूस हुआ, जितनी हाई पीक पे जब 40 बेड्स जब ये हो गया था, तो ये कमी हमारे यहाँ पे खुदा ना खास्ता मतलब कोई ऐसा लाइक सिचुएशन आ जाए कि जहाँ पे बिल्कुल सब सीरियस हो रहे हैं, तो ये अलग क्रिटिकल लाइक हो रहे हैं तो अलग बात है, लेकिन कमी नहीं होगा। वैक्सीन का दो डोजेस आप सबको पता ही है, दो डोजेस मिलता है, फर्स्ट डोज आप लेने के बाद फिर सेकेंड डोज है। पहले तो 4 वीक्स में हम लोग देते थे, लेकिन अभी ये कहते हैं कि 6 to 8 वीक्स के गैप में देने से ज़्यादा बेहतर है, उससे आपकी इम्यूनिटी बेटर होता है। तो अब लोगों में एक फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी आ सकता है कि फर्स्ट डोज लेने के बाद मैंने तो वैक्सीन ले लिया, फिर वो केयरलेस हो जाते हैं, ये बिल्कुल गलत है। आपको प्रोटेक्शन या इम्यूनिटी आपके अंदर तभी डेवलप होगा जब आप दोनों डोज को ले लेंगे, और दो डोज लेने के बाद भी आफ्टर 14 to 15 डेज ही आपका इम्यूनिटी डेवलप होता है।
यानी कि आप दो डोज कंप्लीट होने के बाद भी आपको मास्क पहनते रहना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है। ये नहीं कि आप वैक्सीन ले लिया करके आप केयरलेस नहीं होना है, क्योंकि आपका इम्यूनिटी पूरी तरह से डेवलप नहीं हुआ होता है, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दूसरी बात यह है कि अगर आपने वैक्सीन ले लिया है तब भी आप एक कैरियर बन सकते हैं, ये आपको ख्याल रखना है। यानी कि आप बीमार आप खुद नहीं होंगे लेकिन आप दूसरा को स्प्रेड कर सकते हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। क्योंकि ये नहीं कि बीमारी नहीं लगेगा, बीमारी लग सकता है आपको, ऐसा बहुत से केसेस हुआ है, बहुत से डॉक्टर्स को भी लगा है वैक्सीन लेने के बाद भी, लेकिन वो बहुत माइल्ड तरीके से आपको लगता है, आप सुरक्षित हो जाते हैं, आपको आईसीयू में एडमिशन जरूरी नहीं, आपको सीरियस होकर फिर हॉस्पिटल एडमिशन ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती है, तो मतलब आप सुरक्षित हो जाते हो, आपका जान को कोई खतरा नहीं होता है आफ्टर वैक्सीन, बट कोई गारंटी नहीं है कि आपको नहीं लगेगा। अगर आप केयरलेस होंगे तो आपको लग सकता है, लेकिन आप अपना फैमिली मेम्बर्स को दे सकते हैं, आप कैरियर बन जाएंगे। तो ये साइलेंट कैरियर हो जाना बहुत ही ज़्यादा जो है खतरनाक है उल्टा। तो आपको हमेशा जब तक कोविड का ये पैंडेमिक चलता है आपको कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर अपनाना ही जरूरी है, वो बहुत ही अनिवार्य है, नहीं तो एक फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी होके वहीं से स्प्रेड होते रहेगा। तो इसीलिए जो है वैक्सीन को तो आप लोग जरूर ही लें, वही एक साधन है जिसके थ्रू हम लोग अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं। और ये जो सिम्टम्स आता है वो तो जैसे आप बच्चों को भी आप वैक्सीन लगाते हैं तो बच्चों को भी तो बुखार आता ही है, तो सेम चीज़ अगर हम लोग भी लगाएंगे, ये भी वैक्सीन है तो लगाएंगे तो हम लोगों को भी ये बुखार या बॉडी एक होता ही है। तो हम लोग ये वही एडवाइस करते हैं कि अगर आपको फीवर हो तो आप पैरासीटामोल एक ले लीजिए और अपना हाइड्रेशन मेंटेन कीजिए और साउंड स्लीप ले लीजिए, बस वही, और ज़्यादा घबराना नहीं है ये सब चीज़ से। इसमें बहुत वन ऑफ मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपका जो इम्यूनिटी बढ़ाने का है साउंड स्लीप, मिनिमम आपको ऑप्टिमम 7 आवर्स का साउंड स्लीप होना चाहिए, क्योंकि स्लीप नहीं होने से इम्यूनिटी बहुत लो होता है, क्योंकि आजकल बहुत बिजी लाइफ रहता है, स्ट्रेसफुल रहता है, लोग बहुत कम सोते हैं या फिर मोबाइल में रहते हैं, वो बिल्कुल गलत है। एक्चुअली इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए स्लीप इज़ वन ऑफ मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर्स, मिनिमम 6-7 आवर्स ऑप्टिमम कहते हैं उसका साउंड स्लीप होने से, बहुत प्लस एक्सरसाइज। एक्सरसाइज ये नहीं कि इतना हैवी करो या मसल पंपिंग करो, ये करो आयरन पंपिंग, ऐसे ज़रूरी नहीं। एटलीस्ट 3 times a week आपको मॉडरेट एक्सरसाइज ना, आप 1/2 hour वॉक कीजिए या अपने थोड़ा सा जॉगिंग कीजिए, तो एक्सरसाइज एंड स्लीप इज़ वेरी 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 इंपॉर्टेंट, तो ये सबको भी ध्यान रखना चाहिए। और हमारा जो वैक्सीनेशन साइट्स है, आप लोग रजिस्ट्रेशन के लिए किसी को अगर तकलीफ होता है तो ये कोई इसमें नहीं, पहले था ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते थे, अभी है कि ऑन द स्पॉट आपको जाएंगे, आपके पास में आधार कार्ड या आपके पास पैन कार्ड होगा तो आपके पास में आपका एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, कोई एक परमानेंट नंबर, इसमें आपका जो आपका सर्टिफिकेट्स भी अगर 2 doses के बाद में आएगा वही उसी पे डाउनलोड करेंगे, तो इसी अगर वो अगर हो तो आप आराम से आप ऑन द स्पॉट आप रजिस्टर कर सकते हैं, और भीड़ भाड़ नहीं करके, मगर अगर आप और डेली होगा जैसे, तो अगर डेली एक दिन भी ये नहीं होता है, 9 बजे से लेके शाम 3 बजे तक।